अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये मेरे पास 4 गाड़ियाँ हैं। ये 3 नई हैं, एक पुरानी है। ये होगी पहली तो होगी मेहरान की, ये देख सकते हो। अगरचे ख़राब होगी तो ये इजी घूमेगी, ये ख़राब नहीं है, बिल्कुल 0 मीटर है, नई है। और ये है कैरी की, ये 8 दांतों वाली है। ये देखो, मैं ज़ोर लगा रहा हूँ, पहले ये घूम रही है, ऐसे नहीं घूम रही। ये बिल्कुल सही है। अभी जाएगी टोयोटा की, देख सकते हो, ये है टोयोटा की, टोयोटा करोला XLI GLI की है। और ये है कैरी की। सिर्फ दांतों में फ़र्क होता है और तो सारा कुछ एक ही जितना ही होता है। ये कैरी की और बुलान की, कैरी बुलान की और मेहरान की एक ही होती है, एक जैसी होती है, सेम टू सेम। सिर्फ दांतों का फ़र्क होता है और कुछ भी नहीं होता। अगर से कैरी में 9 दांत वाली लगाओगी तो आवाज़ करेगी, तो लेकिन सलब उठाएगी लेकिन आवाज़ करेगी, बुरी आवाज़ करेगी। और जो ये स्लिप हो जाएगी अगर ये, तो सलब घूमेगा तो स्टार्ट नहीं होगा, इंजन स्टार्ट नहीं होगा, स्लिप करेगी, तो इंजन को नहीं घुमाएगी और जो है ना सलब घूमता रहेगा। ये देख लो, इजी घूम रही है। ये क्योंकि ख़राब है, मैंने निकाली हुई है, देख सकते हो। ओके दोस्तों, इस वीडियो के लिए अल्लाह हाफ़िज़।